मुझे एक वाक्य अचानक याद आया शेख अलैह अजब वाक आया <laughs> दुआ करने का तरीका सिखा दे, वहा कैसी है से मांगा कैसे जाते है? शेख ने फरमाया कभी तो जो भूख लगी है भूख लगी है मैं हाँ कहा जब तुझे शिद्दत की भूख लगी ऐसी कई दिन का भूखा हो देखा नहीं इतना तो नहीं है तो फिर मैं फिर जा कई दिन का भूखा रहे और कई दिन के भूखे रहने के बाद फिर तेरे अंदर जो खाने की तलब हो और जो जिस अंदाज से खाए फिर वो आके अंदाज बताओ चला तो गया सहब सरवत सहब हैसियत सहब माल था कई दिन भूखा रहा हुक्म था शेफ का पीरो मुर्शिद का और मुर्शद भी वो थे जो मुर्शिद आजम थे बा मुर्शिद थे तो कई दिन का भूखा अब भूख आखिरकार एक दिन दो दिन तीन दिन पता नहीं कितने दिन भूखा बस मैंने लफ्ज कई दिन का भूखा पड़ा कई दिन का भूखा रहा और फिर जब भूख पे खाने पे पड़ा तो टूट पड़ा मैं सहरा में गया वहां एक साहब ने मुझे बताया यहां प्यास के मारे मुझे मिले जहां बलब थे बस अभी मर जाना था पहुंचे और मैंने उन्हें पानी दिया जिस बंदे ने उन्हें पानी दिया पानी में भूसा डाल के दिया भूसा नहीं होता वो डाल के दिया अब वो पानी पिए आगे भूसा है फिर पानी क्या कर रहे हैं उन्हें तुम्हारी खैर इसी में है। क्यों अचानक प्यासा और अगर तूने पानी एकदम पी लिया उस युक्त मर जाएगा भूसा इसलिए डाला कि छोटे छोटे घोट पिए और बच बच के पिए शेख शेखने अरबी अलैह ने पूछा कैसे खाया कहा मैं तो खाने पे टूट पड़ा कहा किस तरह कहा कि बस मुझे फिर किसी चीज का होश नहीं रहा सिवाय इसके कि मैं था और खाना था कहा बस इस तरह अल्लाह से मांगा जाता है जिस वक्त अल्लाह से मांग फिर तू हो और अल्लाह हो तू हो अल्लाह हो और इसी तरह मांग और इसी तरह अल्लाह की मोहब्बतों पे और अल्लाह के वादों पे टूट पड़ ऐसे यकीन के साथ ऐसी बेकली बेचैनी बेकरारी के साथ इब्ने अरबी रहमतुल्ला ने क्या गुर सिखाया अल्लाह से मांगने का अल्लाह से मांगना सिखाया और मांगना सिखाया और बंदा गया और कुछ ऐसे एक बात कहने लगा कि शायद अल्लाह आपको अपनी शान के मुताबिक जजाय खैर दे आपने मुझे मांगना सिखाया ये वाकया खत्म हो के मैं अब अपने अल्फाज बयान कर रहा हूं हम दुआएं पढ़ते हैं मांगते नहीं है इबन अरबी शहर अरबी की तरह हम दुआएं मांगने लग जाए उन्होंने मांगना सिखाया हमें इबन अरबी ने पढ़ना नहीं सिखाया इबन अरबी ने क्या सिखाया मांगना सिखाया पढ़ना नहीं सिखाया हम दुआएं मांगने वाले बन जाए